क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? तो देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। अब होता क्या है, तब हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। पर जब हम सोते हैं तब हमारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल रिलैक्स होंगे। इसकी वजह जहाँ से हवा जाती है वह जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होगा यह कि जब हवा अंदर आएगी तो वह जगह कम होने की वजह से यह प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से यह रिलैक्स मसल धीरे धीरे वाइब्रेट होने लगेगी, फिर अपना काम चालू।